Hello, how are you? Yes, I'm very well. Yes, how are you? I am fine, very well. For a long time, no see. Where have you been? I've been busy with my routine. Nowadays, you have uploaded many videos on your YouTube channel. Yes. Did you see? Yeah, enjoy it. Yeah, I've been uploading, you know, two videos every day. Means, one for my one channel, second for my second channel. So, at least two videos. But yesterday I uploaded three videos and today I uploaded one and I'll upload one more in evening, in night. Oh, that's good. So, interesting video do you upload it? So, I saw them. Which video did you see? Did you see the positive thinking? Positive thinking. The part one and the next video also I watched. Part two. So, did you like it? Is it good or not? Is it bad? I like them. That's why I am watching. Okay. Yeah. But you know, actually, I always try to make videos from here. Means, I never think that I should be more professional or the people should think I'm very great or professional person. I just make a video as I'm a very common and simple man, and I really share my experience. I got what I have had in my past. Yeah. So that I want to share. Now I am going to make some more videos on positive thinking. Oh, but I am not sure whether people will like it or not, but I'll make. No, the people must like it because you are sharing your knowledge with the people, so that your people should like your video. And that's why this time actually now I've been making videos in Hindi. I got it because I already watched. So more and more students can watch it. And that's why I'm making in Hindi. You know, many people don't understand actually proper English, how to understand English. So that's why you are doing a good job to make video on Hindi and Urdu like that. So it's good for us. Okay. So, what do you want to ask today? I want to ask you one thing. First of all, I have a question for you. Because you have uploaded many video on your channel and you know, I told you maybe 2 years ago, you have to make one video and you didn't make yet. Which video? It's going to be. How many times I have told you and you didn't, maybe you forget it, that's why you didn't make, right? Okay, I noted down here. Yeah. So you want a video on I am going to be, huh? Yeah, it's going to be, I have to be. I am going to be. Yeah. Or it's going to be. Yeah. And I have to be. I have to be. But it's going to be. I have to be. Anything else? Yeah. Bus. Okay. I'll make it. Okay, that's good. I'm quite busy. You know, every day I spend 5 to 6 hours. Making videos, for editing, for writing title, description, text for the videos. It is very time consuming game. Actually, it's not very easy.
means I spent 5 hours at least for 2 videos. And also you have got a good student from the France. You have already uploaded their video too on your YouTube channel. He is also Muslim actually, you know. He is from France, he is Muslim actually. He is settled down in France and actually his forefathers settled down in France. He is Muslim, Mr. Anis Muhammad. Oh, Mr. Anis Muhammad, he has good accent and he has a lot of knowledge in English. Yeah, because actually he is from France. So actually he was born there in France. So, and he is a teacher actually, you know. Oh, he is teacher. Yes, he is a teacher there in France, in a school. He teaches students economics. Oh, yeah. That's good. And I made a video also with a lady. Did you see that? Yeah, I see that, yeah. I see that video too. Maybe you uploaded one week ago, that video. No, on my second channel today I uploaded one more video of that lady. Okay. And you know that's why I hid the face of the student in the video. Did you check it? Yeah, check it. I check your old channel. I already subscribed the channel. What I am saying in video, I always hid the face of the student. मतलब मैं अपने वीडियोस में जो स्टूडेंट्स का फेस है ना वो छुपा देता हूँ यू हाइड इट आई नो क्योंकि वो उनकी आइडेंटिटी एक्सपोज ना हो या दैट्स गुड तो मैं उनका वीडियो ना दिखाता हूँ लेकिन उनका चेहरा यहाँ तक या यहाँ तक दिखाता हूँ हाँ सही बिल्कुल हाँ तो लेडीज का भी ऐसा किया आपने लेडीज का भी चेहरा आपने छुपाया है क्या अच्छा नहीं लगता ना इट्स नॉट गुड जबरदस्त किया आपने और मेरे पास एक दो तीन सेंटेंसेस है मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कैन आई हैव दैट अपॉर्चुनिटी कैन आई हैव दैट अपॉर्चुनिटी या कैन आई हैव दैट चांस अपॉर्चुनिटी इज बेटर अपॉर्चुनिटी या कैन आई हैव that opportunity as or may I have that opportunity yeah could I have that opportunity which one is correct all are correct or is today I tell you a very important thing it's a sentence stop it Stop it. Yeah, yeah. Please stop it. Yeah, yeah. Can you stop it? Will you stop it? Would you stop it? Could you stop it? Would you mind stopping it? Now you see the order. Stop it, please stop it. Can you stop it? Will you stop it? Would you stop it? Could you stop it? Do you mind stopping it? Means stop it, not polite. Please stop it. Little more polite. Can you stop it? More polite. Will you stop it? More polite. Yeah. What does it mean actually, Anurdo? आप इसको रोक सकते मतलब रोको इसको रोको
हाँ बिल्कुल उसको रोको अभी उनको। इंग्लिश में आप इसको देखिए कि स्टॉप इट, इसको रोको, या मेहरबानी करके इसको रोको, प्लीज स्टॉप इट। फिर आप आई कैन यू स्टॉप इट, ये और भी पोलाइट हो गया। विल यू स्टॉप इट, और पोलाइट हो गया। वुड यू स्टॉप इट, और पोलाइट हो गया। वुड यू स्टॉप इट, और पोलाइट हो गया। वुड यू माइंड स्टॉपिंग इट, ये सबसे पोलाइट हो गया। तो ये ऑर्डर है इंग्लिश में। Would you mind stopping it? नो, वुड नहीं यूज कर सकते आप। हाँ Would you mind stopping it? या वुड का यूज। Would you mind opening the door? यस Would you mind closing the door? आप इसको लेकिन थोड़ा टोन को भी चेंज करिए, थोड़ा टोन को पोलाइट लाइए। लाइक यू माइंड ओपनिंग द डोर प्लीज, लाइक या आई गॉट इट। थोड़ा मतलब टोन को पोलाइट करना है थोड़ा। हाँ हाँ बिल्कुल, बॉडी लैंग्वेज को थोड़ा सा बंदा सही करे ना। थोड़ा मतलब क्या बोलेंगे उसको आप, थोड़ा उसमें और तहजीब लाना है आपको, समझ रहे हैं ना आप। उसमें थोड़ा हाँ और बिल्कुल उसको और पोलाइट मजेदार करने। करना। हाँ हाँ बिल्कुल हाँ ये सही। और ये जो मैंने अभी आपको बोला ना, मैं आई हैव दैट अपॉर्चुनिटी, कैन आई हैव दैट अपॉर्चुनिटी, सो व्हाट डज इट मीन एक्चुअली अनुड को, मुझे ये मौका मिल सकता है? हाँ क्या मैं ये, हाँ ये क्या मुझे ये मौका मिल सकता है। तो अपॉर्चुनिटी और चांस में अंतर समझिए, डिफरेंस। डिफरेंस हाँ अपॉर्चुनिटी क्या है, जो मिलेगी वो काफी लंबे समय तक चलेगा, उसका जो रिजल्ट है। अच्छा और चांस तो अभी है, वो अभी अभी के लिए, उसके बाद उसका इफेक्ट नहीं होगा। सही है। अगर मैं बोलूं मैं आई हैव दैट अपॉर्चुनिटी टू टू टॉक टू यू, मैं आई हैव दैट अपॉर्चुनिटी टू टॉक टू यू, हाँ यस, मुझे ये मौका मिल सकता है आपसे बात करने के लिए? तो आप थोड़ा लंबा चलेगा। या कैन आई हैव दैट अपॉर्चुनिटी टू हैव दैट जॉब, तो अब जॉब मिल जाएगा तो लंबा चलेगा वो। बिल्कुल ये है। मैंने तो बात बात का किया ना, मैं आई हैव कैन आई हैव दैट अपॉर्चुनिटी, कैन आई हैव दैट चांस, या नहीं, चांस यू आर राइट। आप वो भी कर सकते हो, अपॉर्चुनिटी भी कर सकते सही, चांस यानी थोड़ी देर के लिए और अपॉर्चुनिटी ज्यादा देर के लिए। यस अभी मुझे पता लग गया आपकी बात का, बिल्कुल सही। या जैसे मैंने यस कहा कैन आई हैव अ चांस टू हिट हिज बॉल, जैसे आप क्रिकेट खेल रहे हो, आपने कहा जस्ट कैन आई हैव अ चांस टू बैट अगेंस्ट दैट बॉलर, तब वो अपॉर्चुनिटी नहीं है, सही वो चांस है। क्या मुझे एक चांस और मिल चांस है। जाएगा इस बॉलर को खेलने के लिए? अपॉर्चुनिटी होता थोड़ा लंबे समय के लिए, और चांस होता सही सभी के लिए। ओह दैट्स गुड। कैन आई हैव अ चांस टू हेल्प यू, मुझे चांस मिल सकता है आपकी मदद करने के लिए? हाँ अब वो अपॉर्चुनिटी थोड़ी है कि आप लंबे समय तक करते रहोगे, करते रहो, करते रहो। अभी एक मिल जाए दैट्स चांस, गुड। मौका, मौका, चांस मतलब मौका। अगर मैं बोलूं कि आपको ये मौका मिल सकता है तो फिर मैं आपको बोलूंगा यस यू मे हैव दैट अपॉर्चुनिटी, नो प्रॉब्लम। यस गुड, या यस दैट्स करेक्ट, यस करेक्ट। कैन आई हैव दैट अपॉर्चुनिटी टू टीच मी इंग्लिश? कैन आई हैव दैट अपॉर्चुनिटी, क्या बोला आपने? कैन आई हैव, कैन आई हैव दैट अपॉर्चुनिटी तो टीच मी इंग्लिश। अब इसको मैं बहुत अच्छा पूछा आपने ये सेंटर, अभी बताता हूँ आपको। देखो आप इसलिए आप पूछते हो ना, तो फिर वो मेरे को पता चलता है कि मुझे अब क्या बताना चाहिए आपको। सही बात है, हाँ वही मैं बोल रहा हूँ। Can I have an opportunity अभी आप देखो इसको, बड़ा मजा आएगा आपको। सही कैन आई हैव एन अपॉर्चुनिटी,
get I have an opportunity to be taught by you. Oh, that's to be आई है ना, ये to be जो है ना, ये क्या चाहता था? सही, ये क्यों सही. हुआ to be? ये आप जिस दिन समझ में आ जाएगा. अच्छा. It may take some time for you to understand the exact meaning, the exact use of to be. But once if you understand that use, you will be speaking very very good English. And you won't have any problem speaking. क्योंकि देखो आपने कहा can I have an opportunity, मतलब आप ये कहना चाहते हो क्या मुझे ये मौका मिल सकता है कि मैं आपसे पढ़ूं या आप मुझे पढ़ाए या क्या मैं या क्या मैं आपका स्टूडेंट बन जाऊं, क्या मुझे ऐसा मौका मिलेगा कि मैं आपका स्टूडेंट बन जाऊं. बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल. तो अभी इसको ऐसे बोलते हैं आप, कैन आई हैव एन अपॉर्चुनिटी टू बी योर स्टूडेंट टू लर्न. थोड़ा बड़ा कर दिया मैंने इसको, ठीक है, कोई बात नहीं. Can I have an opportunity to be your student to learn English? Can I have an opportunity to be your student to learn English? Yes. क्या मुझे मौका मिल सकता है कि मैं आपका स्टूडेंट बन जाऊं अंग्रेजी सीखने के लिए? हाँ, इंग्लिश सीखने के लिए बिल्कुल. अभी वहां पे क्या था, वहां पे दूसरा है, वो पैसिव में चला गया सेंटेंस. क्या जैसे आपने आपके जरिए, हाँ बिल्कुल, क्या हाँ आपके जरिए क्या मैं पढ़ाया जाऊंगा? हाँ बिल्कुल, हाँ तो इसलिए वो गया. कैन आई हैव एन अपॉर्चुनिटी टू बी टॉट बाय यू, टू बी टॉट बाय यू यार, तो इसलिए टू बी टॉट से बनाइए. जबरदस्त. अगर मैं बोलूं कि आप अंदाजा लगा सकते हो मेरे बारे में, कैन यू इमेजिन और कैन यू गैस, कैन यू गैस समथिंग अबाउट मी? कैन यू गैस और कैन यू इमेजिन, ये दोनों करेक्ट है? हाँ, कोई दिक्कत नहीं. कैन यू इमेजिन, लिख के लिख के दे. अब देखो थोड़ा समझो आप, ठीक है, गैस इमेजिन. अब इसमें व्हाट इज द डिफरेंस? इमेजिन और गैस, गैस होता है कोई छोटी चीज के बारे में आप पता लगा रहे हो, जैसे चांद पे है. हाँ, जैसे चांद पे आपने बताया. यस यस यस, जैसे चांद अपॉर्चुनिटी में डिफरेंस है, वैसे ही गैस और इमेजिन में डिफरेंस है. इमेजिन यानी बड़ा बड़ा पता लगाना. हाँ, अब गैस जो है ना वो चांस का भाई है. अच्छा. और इमेजिन जो है वो अपॉर्चुनिटी का भाई है. सही है. जैसे मैं माइट का और कैन कोट का है. हाँ, यस यस. अंडरस्टैंड. गैस मतलब क्या हुआ कि कोई चीज के बारे में पता तो लगाना है मगर उस वो बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है. गैस करो. अब जैसे आपने कहा गैस करो मैंने खाना खाया है कि नहीं. अब इमेजिन क्या करना है इसमें, तो गैस ही करोगे ना. इमेजिन तो कोई बड़ी चीज हो उसको इमेजिन करोगे आप. सही बात है, बिल्कुल बिल्कुल. ये मुझे नहीं पता. अब मैं आपसे कहूँ जस्ट इमेजिन whether I have had food or not, तो it's wrong, ये गलत है. आप imagine क्या करोगे इसमें? Imagine थोड़ी करना है इसमें, तो guess करो. Guess whether I have had food or not. अब बताओ आपसे मैंने कहा guess करो मैंने खाना खाया है कि नहीं, तो guess करोगे वहां पे, imagine थोड़ी करोगे. हाँ बिल्कुल, guess करेगा बिल्कुल. Imagine तो कोई बड़ी चीज हो उसको imagine करना है. Imagine a good drawing for my house. Yeah, yeah, yeah. अब उसमें guess मतलब होता है जो already है वहाँ पे, उसमें से कुछ पता करना है. समझो आप बात को. बिल्कुल.
और ये फिर इसके अब जैसे समझो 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 ले ठीक है। अब मैंने कहा गैस करो, इसमें पानी है कि नहीं, तो गैस तो वही करोगे जो है। बिल्कुल सही बात। इमेजिन वो करोगे जो है ही नहीं। आया समझ में आपको? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। ये जो इसमें पानी है आप गैस कर सकते हो, जब इसमें नहीं है तो फिर तुम कैसे करो? ये तो बहुत बड़ा काम हो गया ना, फिर कैसे तलाश करोगे? नहीं आप समझो, पानी तो ऑलरेडी होता है बॉटल में या नहीं होता है, खाना खाया होता है या नहीं खाया होता है। अब कोई बुर्का पहन के कोई लेडी आ गई सपोज, अब आपसे मैंने कहा जस्ट गैस वेदर शी इज अ यंग गर्ल और एन ओल्ड लेडी, आप गैस करोगे उसके अंदर बुर्के के अंदर, आपसे पूछे वो बताओ यंग लड़की है कि कोई बूढ़ी औरत है, तो आपको गैस जो है आपके सामने दुनिया में उसमें से ही तो गैस करोगे। बिल्कुल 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 जबरदस्त। जो दुनिया में है उसमें से कुछ आप कर रहे सोच रहे हो तो वो गैस है, लेकिन इमेजिन होता है कोई बड़ी चीज इमेजिन करना जो है ही नहीं, जो है ही नहीं। बिल्कुल बिल्कुल। जैसे बिल्कुल, मैंने कहा आप जैसे इंजीनियर है, बिल्कुल एक सपोज अ न्यू कार लॉन्च्ड इन अ मार्केट, तो बिफोर दैट कार इज लॉन्च्ड इन द मार्केट इंजीनियर इमेजिन्ड द डिजाइन ऑफ द कार। भाई जो इंजीनियर होते हैं वो डिजाइन करते कार ऐसे होगी, यहाँ पे लाइट होगी, यहाँ पे ऐसे होगी, ये सीट ऐसे होगी, तो वो इमेजिन करके कार को बनाते, गैस थोड़ी करते हैं। इमेजिन करते हैं गैस, तो वो होगा कि जो ऑलरेडी कार है वहां पे उसमें से गैस करना है, नो इमेजिन करते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। ये जो डिजाइन है ये तो नक्शे के लिए भी इस्तेमाल होता है ना, ये जो डिजाइन है। हाँ यस, ये नक्शा ही होता है, वही मैप होता है। हाँ वही ना मैप। जैसे आप मकान बनाते हो, When you construct a house, you need a drawing from an engineer. आप drawing लेते हो ना engineer से कि drawing दे भाई कैसा मकान बनाए। हाँ बिल्कुल। किधर किचन बनाए, किधर bedroom बनाए, किधर क्या करें बताओ भाई। तो ये yes, as you already built your house. हाँ yes. आया. तो ये I watched that video. You are discussing about your house with the student of son. yeah. Because your brother didn't pay any money to you. Your brother didn't share money with your house. Right? I watched that video complete. Where did that video almost 34-35 minutes you downloaded that video. So you liked it? Yes, I liked it. I learned a lot of things from that video. So what do you think? Actually, please suggest me. So whenever you watch any video, please like it, please leave the comment also. Okay, no problem. तो आप कमेंट भी लिखिए दैट फेवर आई वांट फ्रॉम यू। ओके नो प्रॉब्लम। व्हेन यू राइट कमेंट्स एंड व्हेन यू लाइक माय वीडियोस इट इज गुड फॉर माय रैंकिंग। ओके नो प्रॉब्लम, आई विल कमेंट 3 times 4 times और लाइक तो करिए आप, जिससे मुझे पता चले, मुझे एनकरेजमेंट तो मिले, तो मैं नए वीडियो और बनाऊं और डालूं। चलो ठीक है, मैं जैसे सुनिए व्हेन अ पोएट पोएट वैन एक वो होता है ना जो मुशायरा करता है, वो शायर। सो वैन अ पोएट स्पीक समथिंग बिफोर द पब्लिक, बट वैन पब्लिक डजंट एप्रिशिएट हिम, नॉट गोइंग टू स्पीक गुड। इफ आई मेक अ वीडियो फॉर यू, यू शुड एटलीस्ट शो दैट यू रियली लाइक इट। यू शुड लीव सम कमेंट्स ओवर देयर। ओ सर, और यू जस्ट सजेस्ट मी समथिंग, सर प्लीज इस पे भी बनाइए, लाइक दैट। तो मींस यू सजेस्ट मी समथिंग।
I can make better videos for you. कि आप okay, क्या okay, देखना चाहते हो, आप क्या सुनना चाहते हो. मैं अभी समझ गया हूँ, अभी मैं कमेंट करूंगा साथ साथ. मैं यही सोचता हूँ ना कि आपको मेरे कमेंट जो है ना नहीं पहुंचेगा. मुमकिन आपके पास कोई आपका मैनेजर होगा या कोई होगा तो वो आपके जो ईमेल है वो पढ़ते, इसलिए मैं कमेंट नहीं करता. I am my own boss, I am my own manager, so there is no manager, there is no boss. Okay. इसलिए मैं नहीं करता ना, मैं बोले इसको पता नहीं चलता ना इसका, तो इसलिए मैं I get your comments immediately on my mobile. Even my computer okay. is off, but I get everything here. मुझे पता लग जाता है. ठीक है, ये तो अभी आपने मुझे बोला ना, इसमें एक चीज और भी है अभी. जैसे can I have an opportunity? Can I have that opportunity? Can I have that chance? I already learned it. But I have also another question. If I say, can you figure out who is the big thief? Figure out actually kya technical cheez hai. Guess to ho gaya ki simple hai, wo technical nahi hai. Achha. It's not technical. Guess. Imagine. तो इमेजिन करिए आप कि कैसा बनाए हम मकान, इमेजिन करिए कि ये कैसा होगा 10 साल पहले, लाइक दैट. बट फिगर आउट, तो फिगर आउट का मतलब होता है, इट मींस टेक्निकली यू ट्राई टू फाइंड आउट द टेक्निकल थिंग्स इन इट. मींस यू सपोज यू आर गोइंग टू कंस्ट्रक्ट अ हाउस. Yeah. Then you ask your engineer to figure out the cost, to figure out the material we need to construct that house. So he is going to calculate everything in detail, that you will need that much money, you will need bricks, you will need a stone, you will need sand, you will need cement, you will need everything. So he is going to figure out. As a computer may be ho sakta, please figure out about that software, that how much time we are going to have to develop it. मतलब figure out मतलब technically किसी चीज के बारे में detail जानना कि ये कितने दिन में पूरा होगा, कितना पैसा लगेगा, हर चीज detail में जान लेना उसके बारे में, figure out. अच्छा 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 अच्छा. और ये जो review है, ये भी तो इसी से related है ना. review. Review. No. जैसे बोलते हैं ना, ये अभी ये बैटमैन आउट है का नहीं आउट है, रिव्यू लेते हैं सर. या रिव्यू, या रिव्यू, रिव्यू, रिव्यू. हाँ, रिव्यू, रिव्यू, री रिव्यू, री रिव्यू, री व्यू, व्यू. ये आर नहीं है इसमें? नहीं नहीं, रिव्यू लिखा है ना मैंने, देखिए. हाँ, रिव्यू. हाँ बिल्कुल. आप देखो, व्यू माने क्या होता है? देखना. और री माने क्या होता है? फिर से देखना. फिर से देखने. ओके. तो रिव्यू मतलब फिर से देखो, फिर से देखो. ओके ओके, क्लियर. हाँ जबरदस्त. व्यू माने देखना और रिव्यू, तो रिव्यू मतलब फिर से देखो, फिर से देखो. अब देखो, इसीलिए तो लगता मुझे डाउट. अब देखो, जैसे आप बोलते हो टर्न, टर्न मतलब यू नो, टर्न माने पलटना, पलटना. लेकिन मैंने बोल दिया रिटर्न. हाँ, ये रिटर्न, आप दोबारा मोड़ो. तो दोबारा मतलब वापस आना, रिटर्न, वापस आना. रिटर्न, रिकैलकुलेट. तो री लगाना मतलब फिर से हो जाता है. जैसे उर्दू में आप बे लगा देते हो, बे तो हो जाता है बिना, उसके विदाउट हो जाता है. जैसे बेशरम, जैसे आपने कहा बेशरम, बेशरम जिसमें शर्म ना हो. हाँ बिल्कुल. अभी मुझे आहिस्ता आहिस्ता आ रहे. देखो, जैसे आपने बोला बेईमान, हाँ जिसमें ईमान ना हो. हाँ बिल्कुल.
तो बे लगाने से क्या हो जाता है, जो विदाउट उसके हो, तो उर्दू में ये होता है ना, बे लगा देते हैं आप। हाँ बिल्कुल, तो इसी तरह इंग्लिश में री लगाते हैं फिर से के लिए, रिकैलकुलेटेड, इसको रिकैलकुलेट फिर से कैलकुलेट करो आप। हाँ बिल्कुल, रिकाउंट भी हम बोल सकते हैं, रिकाउंट। रिकाउंट कह सकते हो आप। हाँ हाँ बिल्कुल, बोल सकते हैं आप किसको फिर से काउंट करिए, काउंट इट अगेन, रिकाउंटेड कह सकते हो। अच्छा, और ये अभी एक चीज और है, जैसे हम बोलते हैं एज मच एज, एज गुड एज, एज सून एज, एज वेल एज, यानी किसी भी एडजेक्टिव के साथ हम लगा सकते हैं, एज राइट एज, एज राइट एज। चलो आज मैं आपको बताता हूँ इसी का, मुझे कंप्लीट समझाओ अभी, ये कहाँ लगते हैं और कब लगते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ पूरा, ठीक है। ठीक है, आई टेल यू ऑल दी सेंटेंसेस रिलेटेड टू दिस, ठीक है। ओके, ये आपका एक अच्छा टॉपिक कवर हो जाएगा। सही है, कहाँ गया यार, किधर गया। These are actually adjectives, you know, like comparative, like positive degree, superlative, comparative degree. तो ये होते हैं, मैं आपको बता रहा हूँ उसमें। अच्छा, हाँ ये देखिए, इसमें आप थोड़ा सा समझिए, मैं आपको सारे examples देके बताता हूँ, okay? जैसे आप बोलते हो like What, जैसे मैंने पूछा आपसे व्हाट इज द बिगेस्ट सिटी इन पाकिस्तान, तो कौन सा सिटी है पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा है। या पाकिस्तान, देयर इज पाकिस्तान हैज बिगेस्ट सिटी इस्लामाबाद, इस्लामाबाद इज द बिगेस्ट सिटी, तो आप क्या बोलोगे। इस्लामाबाद इज द बिगेस्ट सिटी। अब जैसे मैं आपको एक सेंटेंस लिखता हूं यहाँ पर, ठीक है, इस्लामाबाद इज अ बिग सिटी इन पाकिस्तान, ठीक है। मैंने लिखा इस्लामाबाद इज अ बिग सिटी इन पाकिस्तान, दिस इज अ सिंपल पॉजिटिव सेंटेंस। बिग जो है दिस इज एडजेक्टिव, एडजेक्टिव, यस। पाकिस्तान इज अ बिग सिटी, ओ सॉरी, इस्लामाबाद इज अ बिग सिटी इन पाकिस्तान, ठीक है। अब मैं इसको लिखता हूं, कराची की स्पेलिंग क्या है, कराची K-A-R-A-C-H-I, K-A-R-A-C-H-I, कराची, कराची, चलिए ठीक है। अब ये देखिए, इस्लामाबाद इज बिगर देन कराची, दिस इज कंपैरेटिव, कंपैरेटिव, ठीक। अभी जैसे मैं बोलता हूं आई एम ओल्डर देन यू, या आई एम ओल्डर देन यू, खबर आई एम ओल्डर, यस यस, मींस मैं आपसे उम्र में बड़ा हूं, या या, तो आई एम ओल्डर देन यू, कंपैरेटिव है, आपको मेरे को कंपेयर कर रहे हैं, आई एम ओल्डर देन यू, इस्लामाबाद इज बिगर देन कराची, पाकिस्तान देन कराची, या। अब इसको देखिए, इस्लामाबाद इज बिगर देन कराची। अब इसको मैं दूसरे तरीके से बोलता हूं, सही, इस्लामाबाद
ये देखिए, नो सिटी इज बिगर देन इस्लामाबाद। तो बात तो वही है जो पहला सेंटेंस है। सही बात है, इस्लामाबाद इज अ बिग सिटी, ठीक है, एक बड़ा शहर है। अब मैं बोलूं सबसे बड़ा है, तो ये वही चीज है, नो सिटी इज बिगर देन, या मैं बोलूं इस्लामाबाद इज द बिगेस्ट सिटी इन पाकिस्तान। इस्लामाबाद इज द बिगेस्ट सिटी इन पाकिस्तान, या सबसे बड़ा सिटी है पाकिस्तान। तो अब देखो, बिग को यूज किया है, इस्लामाबाद को यूज किया है, पाकिस्तान को यूज किया है, बस एडजेक्टिव चेंज किए हमने, तो द मीनिंग इज डिफरेंट। इस्लामाबाद इज अ बिग सिटी, इस्लामाबाद इज बिगर देन कराची, नो सिटी इज बिगर देन कराची, सॉरी नो सिटी इज बिगर देन इस्लामाबाद, इस्लामाबाद इज द बिगेस्ट सिटी इन पाकिस्तान। और लेते हैं इसमें, या देखिए अभी वो आप एज एज वाला पूछ रहे थे ना, अच्छा अब देखो आप इस्लामाबाद इतना बड़ा है जितना दिल्ली है, इस तरह। यस, यू आर एज इंटेलिजेंट एज आई एम, या यू हैव एज मच एक्सपीरियंस एज आई हैव। यस, आई डोंट हैव एज मच एक्सपीरियंस एज यू हैव। यस, अच्छा जो एज गुड एज गुड है, ये इसको इसकी लिए कैसे होगा, एज गुड एज गुड, जितना अच्छा, आई मीन यू आर एज गुड एज आई एम, आप भी उतने ही अच्छे हो जितना कि मैं। यू आर एज गुड एज योर फादर इज, आप भी उतने ही अच्छे हो जितने आपके, एज मच एज यू कैन स्टडी इंग्लिश, एज मच एज यू कैन, हाँ, लर्न इंग्लिश एज मच, स्पीक इंग्लिश एज मच एज यू कैन, इतनी बोलो, इतनी बोलो जितनी की तुम बोल सकते हो। अंडरस्टैंड, अगर मैं ऐसा बोलूं स्पीक इंग्लिश एज मच, हेलो, यस वंस अगेन, आई डिडंट अंडरस्टैंड, वंस अगेन, स्पीक इंग्लिश एज मच एज आई स्पीक, ओके, स्पीक इंग्लिश एज मच एज आई कैन, I can, yes, yeah, I speak English as much as I can, yeah, I help him, yes, को past में भी बना सकते हो आप, अच्छा, किसी past tense में बना सकते हो, I helped him as much, I helped him as much, अब यहाँ पे can नहीं रहेगा, I could, क्योंकि ये past में चला गया, I helped him as much as I could, मैंने इसकी मदद की जितना मैं कर सकता था, yes, मैंने इतने केले खाए जितने की मैं खा सकता था, I ate या I had, तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, as many as, yeah, as many as, I had as many as bananas, bananas, bananas as I could, तो मतलब I had as many, sorry गलत लिख दिया मैंने ये सेंटेंस, इसको बनाना बीच में आएगा यहाँ पे, I had as many bananas as I could, ये सही है, सही है, मैंने उतने केले खाए जितने की मैं खा सकता था, अच्छा ये हेड खाने के लिए,
इस्तेमाल होता है कि हाय। अच्छा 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 सही। अगर मैं अभी बोलूं कि आई हैड एज मच एक्सपीरियंस एज यू हैड बिफोर 2 ईयर अगो, हाँ कह सकते हो कि मैंने भी उतना ही एक्सपीरियंस लिया जितना कि आपने। सही है सही। अभी मुझे इसका जो है ना पता लग गया इसके। तो एज मच कई बार हम बोलते हैं दैट क्लॉथ इज एज वाइट एज मिल्क, दिस क्लॉथ इज एज वाइट एज मिल्क, ये कपड़ा इतना वाइट है जितना कि दूध। जैसे मैंने बोला एज वाइट एज मिल्क, ये लिख के दे जरा। क्या बोला था, मैं खुद ही भूल गया क्या बोला था। ये कपड़ा इतना सफेद है जितना दूध है। ओके ओके, दिस क्लॉथ is as white as milk. या ये किसी भी नाउन के साथ भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। नाउन नहीं है ये, वाइट कलर जितने भी होते हैं वो एडजेक्टिव ही होते हैं, ये एडजेक्टिव के साथ ही यूज होता है। दिस कैट, मैं इस तरह भी बोल सकता हूँ ना कि दिस कैट एज मच ब्यूटीफुल एज यू एज यू। यस सही है। ओके ओके आई गॉट इट। और ये जो अभी मुझे ये कंफ्यूजन है, जैसे आपने मुझे बताया कि यू माइट हैव हैड अ नाइस एंड एंजॉयबल वेकेशन, you might have had इसको नहीं आज भी मेरे अभी भी मेरे दिमाग में है। you might have had आपको नाइस एंड एंजॉय। अच्छा क्या होता है, कभी जब अपन जैसे ये सोचते हैं कि आपकी जो वैकेशन है वो बड़ी अच्छी हुई होगी। अच्छा, जब हम उम्मीद करते हैं जब हम कि ऐसा हुआ होगा कि आपको वो मिल गया होगा, आपने एग्जाम पास कर लिया होगा, मतलब हमें तो पता नहीं है किया कि नहीं, पर वी जस्ट होप कि आपको आपको वो मिल गया होगा, आपने वो एग्जाम पास कर लिया होगा, उसने अब शादी कर ली होगी, अब उसके बच्चे हो गए होंगे, like that। पाकिस्तान पहुंच गया होगा, अब वो नवाज शरीफ से मिल गया होगा। अच्छा, इसका मतलब ये भी है ना कि अगर हम बोले कि यू माइट हैव गॉन टू पाकिस्तान, नहीं ये गलत। अच्छा ये गलत है, ये गलत है कि आप डायरेक्ट नहीं बोल सकते किसी से ये चीज। अच्छा, क्योंकि हाँ फोन पे बोल सकते हो तो गोन नहीं आएगा, वहां पे रीच आएगा। बिल्कुल, जैसे आप कोई सपोज आप यहाँ से सऊदी अरेबिया से पाकिस्तान, या आप मेहमानुल्लाह से बात कर रहे हैं सपोज। हाँ बिल्कुल, मेहमानुल्लाह याद आ गया। हाँ चलो, आप वो यहाँ से गए जिस दिन भी गए तो अच्छा, 2 घंटे में पहुंच गए पाकिस्तान। बिल्कुल, अब आपने उनको फोन लगाया, हेलो मेहमानुल्लाह हाउ आर यू, यू माइट हैव रीच्ड पाकिस्तान नाउ आई थिंक, तो आपने पूछा मुझे लगता है तुम पहुंच गए होगे पाकिस्तान। सही है सही है सही है, बिल्कुल जबरदस्त। तो ऐसा हो गया होगा, तो माइट हैव थर्ड फॉर्म, वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाते हैं, फॉर्मूला लिख लीजिए, सब्जेक्ट माइट प्लस है प्लस V3 प्लस ऑब्जेक्ट, ये यूज करते हैं आप। हाँ वही बिल्कुल। अरे ये फिर गलत लिख दिया।
ये डिलीट करो फिर मुझे कंफ्यूजन हो जाएगी। मैं सही कर रहा हूँ। अच्छा ये तो इसका मतलब माई सब्जेक्ट माइट है वी थ्री का मतलब ये हो गया होगा। अच्छा जैसे उसने अब तक तो शादी कर ली होगी। Yes. तो he might have got married. Marriage. He might have got फिर और इसके साथ जो है ना हम ये जो अपना मैं भी लगा सकते हैं मैट की जगह। He might have got married. Yeah. And may have. हाँ मैं भी लगा सकते हो आप लेकिन माइट सही है क्योंकि ये अपन ये थोड़ा पास्ट की बात कर रहे हैं ना कर प्रेजेंट में रिलेटेड इसलिए माइट ज्यादा सही है मे नहीं माइट पास्ट का है यानी माइट पास्ट का है ये। अगर हम इसके साथ टू इस्तेमाल करें तो इसकी मीनिंग जो है ना बिल्कुल डिफरेंटली चेंज हो जाएगी राइट। कैसे जैसे हम बोले यू माइट हैव टू थिंक और नहीं इसको माइट है तो यू माइट है इसके ऊपर नहीं बना पड़ सकता है नहीं तो वो अलग चीज है फिर आप अच्छा माइट नहीं लगाइए फिर मे लगाइए ये मैं लगाइए फिर हाँ पास्ट की बात है तो माइट लगाइए लेकिन प्रेजेंट की बात है तो अब मैं लिखता हूँ। अच्छा लाइक यू मे हैव टू आप कुछ भी आपको करना पड़ सकता है तो कुछ भी करना पड़ सकता है यू मे हैव टू आप कुछ भी जोड़ दीजिए आप उसमें कोई भी वर्ब यू मे हैव टू कम हियर ऑन संडे आपको संडे को भी यहाँ आना पड़ सकता है। इट शुड यू मे हैव टू प्ले क्रिकेट हाँ ये अलग चीज हो गई यू मे हैव टू प्ले क्रिकेट ये इतना अच्छा नहीं है क्योंकि इसका मतलब है सेंटेंस का आपको करना पड़ सकता है तो ये अब आप किससे बोलोगे आपको क्रिकेट खेलना पड़ सकता है हाँ ये तो नहीं है बिल्कुल सही बात है तो ये बोल नहीं सकते प्रैक्टिकल नहीं है। सही है ये तो ये जो आपने बोला कि माइट हैव हेड ये हेड की जगह अगर हम थर्ड फॉर्म भी इस्तेमाल करें तो मीनिंग ऐसा हो जाएगा ना जैसे आप बोल रहे हो कोई भी थर्ड फॉर्म यूज कर सकते हो आप you might have reached Pakistan. I hope you might have reached Pakistan. Yes, yes. Just wait for a moment. Okay, no problem. Again. जबरदस्त एक्सीलेंट आज जो टॉपिक था ये तो बहुत इंटरेस्टिंग था और ये जो वीडियो मैंने आपको बोला ये तो आपने लाजिमी जो है ना बनाना इस वीक के अंदर अंदर आपने लिखेगा नहीं है हैव टू बी एट स्कूल की बताओ एक चीज बताइए जस्ट लेट मी नो आपका ये जो वीडियो है ये तो अभी जो टुडेज लेसन ये रिकॉर्डिंग तो सब हो जाती है मेरी ऑटोमेटिक If अच्छा, you allow me, I can upload that video on YouTube. मैं उसमें से आपका yes, चेहरा निकाल दूंगा। Yes, yes, you can, I am so happy, I will be happy. तो आप क्या है? आप अपना वीडियो भी देख सकते हो। हाँ, बिल्कुल वही बोल रहा हूँ ना। पर personally, ये अपलोड कर दो। पर personally भेजना मेरे लिए difficult होता है क्योंकि उसमें ज्यादा काम करना पड़ता है। हाँ, नहीं ये अपलोड कर दो। पर आप कहोगे मैं YouTube पे अपलोड कर दूंगा। हाँ बस कर दो उसमें तो उसमें से आपका ना इतना चेहरा दिखा दूंगा बस इतना हाँ सही है या नीचे का दिखा दूंगा कोई मसला नहीं तो उससे क्या है कि पता भी नहीं चलेगा कौन है और आप अपना वीडियो भी पहचान जाओगे अरे ये तो मैं ही बोल रहा हूँ तो आप पूरा देख भी सकते हो उसको बार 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 सीख सकते हाँ बिल्कुल सही बात है वही बोल रहा हूँ ना तो ये तो बहुत जबरदस्त टॉपिक था आज का तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ तो ये जो अभी आपने मुझे बताया कि आई होप यू माइट हैव हैड
नाइस एंड एंजॉयबल वेकेशन. अगर ये तो हमने पास्ट के लिए इस्तेमाल किया ना, अगर इसको हम फ्यूचर के लिए बनाएं, जिस तरह आपने लिखा था बाहर का आपने डिलीट कर दिया कुछ, वो जो अहेड आपने लिखा था आखिर में अहेड, हाँ तो उसमें तो फिर सिंपल विल का यूज करो कि मैं उम्मीद करता हूँ कि आपका फ्यूचर में भी ऐसा होगा. हाँ ये तो जरा लिख के दे दो बस ये सेंटेंस. हाँ तो जैसे फ्यूचर में आपने कहा कि मैं होप करता हूँ कि आप छुट्टियाँ बहुत एंजॉयबल होंगी. आई होप अगली छुट्टियाँ जो है आई होप योर नेक्स्ट I hope you next vacation. अरे ये मेल गलत कर दिया मैंने, वो जल्दी जल्दी लिखता हूँ ना तो your. You might have लिखेगा ना? Your I hope your next vacation to be enjoyable too. नहीं might तो जो हो गया होगा उसके लिए है, ये future के लिए है ना. मैं अभी सोचता हूँ I hope your next vacation to be enjoyable. मतलब to be enjoyable. अब देखो फिर टू भी आ गया ये. ये पीछा नहीं छोड़ता है लेकिन ये आ जाएगा धीरे धीरे, डोंट वरी. आप जब करते जाओगे ना, जब थोड़ा एक्सपर्ट होते जाओगे आप, तो समझ आने लगेगी इसकी, इसकी समझ आएगी आपको कि कैसे ये यूज होता है. इसके लिए मुझे कौन से प्रैक्टिस करना चाहिए तो आप मुझे बताओ ताकि मैं उसका जो है सही प्रैक्टिस करूं. आप एक काम करो, नेट पे जाओ, उसमें लिखो यूज ऑफ टू बी. अच्छा, उसमें बहुत सारे सेंटेंस आएंगे, उसको सोचो समझो पढ़ो. प्रेजेंट में तो पास्ट में बनाओ, फिर उसका मीनिंग सोचो. उर्दू में नहीं आए तो फिर मुझसे पूछो कि ये क्या मतलब हुआ, ये क्या हुआ. चलो ठीक है जबरदस्त, अभी ये सही है, फिर मुझे समझ जल्दी आ जाएगा. तो आप उसको प्रैक्टिस करो, नहीं आए तो मुझसे पूछो कि ये क्या है. ठीक है, ये मैं गूगल में जाएगा, गूगल में लिखेगा यूजिंग अ टू बी. हाँ गूगल में कर सकते हो, किसी में भी सर्च कर लो, गूगल में यूट्यूब में तो वीडियोज आ जाएंगे, या गूगल में कर लो आप तो वीडियोज देखो, और लोगों के भी देखो, जरूरी थोड़ी कि मेरे ही देखो, और लोग भी दुनिया में अच्छे हैं जो पढ़ा रहे हैं बता रहे हैं. तो मैं ये नहीं बोलता कि मैं ही परफेक्ट हूँ दुनिया में, और भी परफेक्ट कुछ नहीं हूँ, मेरी नॉलेज तो कुछ नहीं है. आई हैव टू से नहीं, माशाल्लाह बहुत अच्छा है, क्योंकि मैं बहुत काफी सर्च किया, एक वीडियो मैंने और देखा था, मुझे बहुत पसंद आया था. ये वीडियो ये सब था कि उसमें जेरेंट फॉर्म जो है ना इस्तेमाल थे. फॉर एग्जांपल आई सॉ द बॉय यस्टरडे एंटरिंग योर ऑफिस, उसमें एनजी फॉर्म आया था ना, तो ये वीडियो जो है ना उसने बोला कि ये आप जितने भी ये पास्ट में भी उसने बताया, और ये जो अपना प्रेजेंट में भी उसने बताया, और फ्यूचर में भी उसने बताया आईएनजी फॉर्म के साथ. तो वो जरा इजी ये हो गया कि उसमें जो है ना सिर्फ आईएनजी फॉर्म आ गया, वो अपन नेक्स्ट टाइम पढ़ लेंगे. जैसे आई सॉ हिम, जैसे मैंने लिखा आई सॉ हिम सिंगिंग, या बिल्कुल ये अपन नेक्स्ट टाइम डिस्कस करेंगे. ठीक है, ये नेक्स्ट लेसन में ये डिस्कस हो जाएगी. चलो मैं ये इस पे भी एक वीडियो बना दूंगा, मैंने आपका नोट किया था, ये भी इस पे भी एक वीडियो बना दूंगा मैं. ये बहुत जबरदस्त है, ये बहुत जबरदस्त है, क्योंकि ये जो है ना लोग बहुत कंफ्यूजन हो जाते हैं इससे. ये आईएनजी फॉर्म जो आता है ना, इससे बहुत कई बार अपन ऐसा भी बोलते हैं, जैसे मैंने उसको गाड़ी से उतरते हुए देखा. मैंने उसको ट्रेन से उतरते हुए देखा. बिल्कुल, कई सेंटेंस होते हैं, अरे तुम ही तो थे जिसने मेरी मदद की थी. ये वही ना, बिल्कुल ये पढ़ेंगे आगे नेक्स्ट टाइम. ठीक है, चलो ठीक है. तो नेक्स्ट लेसन कब आपका, ये 8th 7th हो गया आज. ठीक है, तो 8th लेसन आपका कब होगा फिर? ये 7th हो गया का 6th हो गया? 7th हो गया ये.
सेवेंथ हो गया। अच्छा तो ये इसी दिन, ठीक है कोई बात नहीं, तो इस दिन का कर ले तो अच्छा है सैटरडे को, क्योंकि आप वीडियो भी शेयर करते हो ना, वो भी देखने पड़ते हैं ना उसके साथ साथ। तो मतलब डबल फायदा ले रहे हैं आप, तो डबल फीस लूंगा आप नेक्स्ट टाइम। ठीक है कोई बात नहीं। तो टाइम ये टाइम आपका मर्जी, यही टाइम रखना है, अगर 2 बजे का रखना है वो आपका मर्जी है, 2 बजे का टाइम अगर रखना है। मैं श्योर नहीं हूँ क्योंकि मेरी क्लास अभी एक नई स्टूडेंट मेरे को मिल गई है, वो जर्मन की है वो लेडी। अच्छा तो उसका भी रहता है क्लास, तो कोई मसला नहीं आपके पास, क्योंकि मैं फारिग होता हूँ इस दिन अभी। ये मैं इसका भी वीडियो एक करूंगा अपलोड, ये जर्मन की। अच्छा। जो लेडी है ना, ये इसका एक्सेंट अलग है थोड़ा, आपको सुनने में मजा आएगा। ये एक्चुअली वैसे तो सोमालिया की है लड़की, लेडी है सोमालिया की है, बट शी इज वर्किंग इन जर्मन, वो किसी कंपनी में काम करती है, तो उसको अभी आज से ही शुरू की है उसकी क्लास। अच्छा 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 सही। और ये जो अपना क्या नाम है, ये जो अभी वीडियो आपने हमने रिकॉर्ड किया, ये कब तक जो है ना मैं रिसीव कर सकता हूँ यूट्यूब से? यूट्यूब में हो सकता है कल ही डाल दूँ उसको, कल ही। फिर मैं वो पर यूट्यूब से डाउनलोड भी कर सकता हूँ, तो बैक से मैं डाउनलोड भी कर सकता हूँ। हाँ आप कर सकते हो डाउनलोड, आपको जितने करने मर्जी है सब डाउनलोड करिए, लेकिन आप उसको अपलोड नहीं कर सकते यूट्यूब पे दोबारा, क्योंकि वो मेरे वीडियो है कॉपीराइट। नहीं नहीं मैं ऐसा काम नहीं करता हूँ। और आपका वीडियो आप नहीं, जैसे कोई भी अगर मेरे वीडियो चुरा के अपने किसी चैनल पे डालेगा तो मैं क्लेम कर दूंगा यूट्यूब उसका चैनल बंद कर देगा। सही है, क्योंकि वो मेरे वीडियो है, मैं किसी के वीडियो नहीं डालता, अपने वीडियो डालता हूँ, तो मेरा कॉपीराइट है, वो यूट्यूब कॉपीराइट देता है कि आप किसी दूसरे का वीडियो नहीं चुरा। हाँ अपने यूज के लिए आप डाउनलोड करके सुन सकते हो, नो प्रॉब्लम। पर अच्छा ये जो कॉपीराइट है इसका क्या मीनिंग है? कॉपीराइट मतलब ये होता है कि मेरा अधिकार है उस पर, अगर मैंने ये जो वीडियो आपके साथ मेरा है अगर मैं इसको यूट्यूब पे डालूंगा तो आपसे मैंने परमिशन ले ली, ठीक है आप के डाल दो, आप मेरा चेहरा हटा दीजिए। अब मैं ये मेरा कॉपीराइट है, नहीं नहीं ये मेरा ये आपकी परमिशन है, ये आपकी कंसेंट है, ये कंसेंट है। अच्छा अच्छा अच्छा, ये आपकी कंसेंट है। हालांकि अगर आप यूट्यूब को लिख दो कि साहब ये मैंने इनसे पढ़ा था और इन्होंने मेरा वीडियो मेरी बिना परमिशन के डाल दिया, तो इस पे एक्शन करिए आप, तो यूट्यूब कोई एक्शन नहीं करेगा, क्योंकि उसको नहीं पता कि आपने उसको परमिशन मुझको दी है कि नहीं दी। पर वीडियो तो मेरा ही है, वीडियो तो मेरा ही है, मुझको देख रहा है ना वो। सही बात है, ये अब गूगल कैसे पता लगाता है कि ये वीडियो मेरा ही है कि किसी और का है? गूगल ऐसे पता लगाता है कि जैसे मैं अपलोड करूंगा तो मेरा वीडियो तो पहले तो मैं ही अपलोड करूंगा ना। हाँ सही बात है, बिल्कुल। उसमें तो डेट भी होती है, टाइम भी होता है। अगर आपने 1 घंटे बाद भी मेरा वीडियो चुरा के अपलोड कर दिया तो भी आपका वीडियो बंद हो जाएगा, आपका चैनल बंद हो जाएगा। क्यों? क्योंकि गूगल देख लेगा इसने 1 घंटे पहले अपलोड किया है, मतलब इसका वीडियो है ये, इसका नहीं। सही बात है, बिल्कुल समझ गए आप। तो ये कॉपीराइट होता है मेरा, तो कोई मेरे वीडियो कई लोगों ने किए पहले शुरू में, मेरे कुछ वीडियोस थे जैसे टिप्स ऑन, तो वो लोग मैं चुरा के अपने अपने चैनल पे डाल लिए, तो फिर अच्छा। मैंने जब सर्च किया तो मैं सबके चैनल के नाम लिख के गूगल को भेजी एक उस पे एक फॉर्म होता है कॉपीराइट का यूट्यूब पे, वो भेजा मैंने, तो गूगल ने विद इन 24 आवर्स सबके वीडियो वो ब्लॉक कर दिए, ब्लॉक कर दिए। हाँ वो उनके चैनल पे चलेंगे ही नहीं है, बंद हो गए। आपको क्लिक करेगा आदमी तो वो कहेगा वीडियो हटा दिया है कॉपीराइट की वजह से। सही है। इसलिए आप चुरा नहीं सकते, गूगल और यूट्यूब नहीं, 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 मैं तो बता रहा हूँ, आप तो देखो तो खूब देखो ना आप चैनल पे, मैं तो डाल इसीलिए रहा हूँ ना कि स्टूडेंट्स मेरे देखें ज्यादा से ज्यादा। आप बिल्कुल, तो
उनको फायदा हो, सीखे हो। सही बात है बिल्कुल, हाँ बिल्कुल। ओके तो मिलते हैं, ये वीडियो हो सकता है मैं कल ही डाल दूं उसको यूट्यूब पे। ठीक है, और एक ये वेबसाइट है, अगर आप इंटरनेट पे यानी सर्च करते हो, एक वेबसाइट है उसमें जो है ना बहुत ज्यादा फायदा है। अगर आप यानी बिजनेस, क्योंकि आपको काफी एक्सपर्ट है इंटरनेट के ऊपर, तो वो है, वो ऑनलाइन बिजनेस है, तो आप उसको चेक कर सकते हो। मैं आपको सेंड करता हूँ लिंक क्या है। तो उसमें दो है, दो वेबसाइट है, एक एक है 70trades.com। अच्छा, उसमें क्या है? है उसमें ये है कि आप यानी सेल बाय कर सकते हो वहां पर इंटरनेट के जरिए, यानी ऑयल गोल्डन, यानी $300 से जो है ना तुम्हारा जो, अगर $300 आपके अकाउंट में होंगे तो वो ऑटोमेटिकली $700 हो जाएंगे, वो $400 जो डॉलर है वो कंपनी देते हैं। इंटरनेट पे खूब धक्के खाए मैंने। अच्छा, तो मैं ये सब चीजें जानता हूँ वैसे, फिर भी आप बताइए, मैं देखूंगा। तो मैंने खूब धक्के खा के एक चीज मेरे चीज समझ में आ गई पकड़ में, यूट्यूब। और यूट्यूब मेरा खुदा है, यूट्यूब मेरा भगवान है, समझ रहे आप? यूट्यूब को मैं नमस्कार करता हूँ रोज। यूट्यूब जो है, यूट्यूब मेरा भगवान है, क्योंकि उसने मुझे एक जगह दी जहाँ मैं अपने टैलेंट को दिखा सकता हूँ दुनिया को। जहाँ मैं अपने वीडियोस रख रहा हूँ तो लोग दुनिया से आके देखते हैं, फिर वो मेरे से कॉन्टेक्ट करते हैं, तो फिर वो मेरे स्टूडेंट भी बनते हैं, तो मेरे को पैसा भी मिलता है। जैसे दो स्टूडेंट मिले कल, मेरे को दो स्टूडेंट मिले, मेरे को $450 मिले। अच्छा, $450 का फायदा, फायदा या जो भी कहो, उनको पढ़ाना भी है, तो मुझे दो स्टूडेंट नए मिल गए। सही बात, एक जर्मन से एक US से। अच्छा, तो ये सब कैसे पॉसिबल? बिकॉज ऑफ यूट्यूब। सही बात है, बिल्कुल, बिकॉज ऑफ यूट्यूब को नमस्कार। सही है, जबरदस्त। चलो ठीक है, फिर नेक्स्ट सैटरडे को हमारी क्लास होगी, किस टाइम होगी? वही 6, यही आपका 3:30। ओके, नो प्रॉब्लम, है ना? सो ये मैं प्लीज, ये जो टूबी का जो वीडियो, ये भी आपने इसी वीक के अंदर अंदर बना के शेयर करना है। हाँ, मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आपसे, मैं नोट कर लिया है, वो बनाऊंगा मैं। ठीक है, ठीक है, जबरदस्त। ठीक है, तो ओके, तो आपका नेक्स्ट सैटरडे ये 20, मैं लिख देता हूँ 29th of April। ठीक है, 3:30 PM ये आपका। ठीक है, नेक्स्ट क्लास का। सही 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 सी टुमारो, ऑल द बेस्ट, इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।